wonderful good morning, all of my future stars and my friends. Today we have an interesting session regarding Emma interview, and I think in this scenario, everybody have their own profession like BA, BCom, and BSc. So Emma representative profession for those people who are undergraduate, and whether they are BA, BCom, or I agree with you, Rohini, that you are saying that this job is for everybody. Wonderful friends, it is not compulsory that you need to be science graduate with this job. Any person like BA, BCom, or as she has stated very rightly, that even D pharmacy, even if you are a BA, if you are a, even BBA, if you are a BCA, even anybody, like you are a graduate pass out, you can go with this job. So today we have a session of interviews, and I believe this session will be very fruitful for you, because very soon you are going to face such an interview in front of your managers. So, in front of me, Mr. Manoj is here. And Mr. Manoj, are you ready for that interview? Yes, sir. Wonderful. Manoj, tell something about yourself, please, to us. Sir, I'm Manoj Kumar. I'm graduate from Maharashtra University. My hobbies are making new friends and meeting new personalities. Very good. I want to my career in pharmaceutical profession. Okay. My strength are that I'm an honest and punctual person. Wonderful. You stated that you're a punctual person, right? It means that you always come on time. Yes. You respect time. Yes. Time bhi bahut qadar karte ho. Okay, wonderful. Like presently, what you are doing? Like aap graduation, which year you did your graduation? Kaun se saal mein aapne apni graduation ki thi? 2012. After that, you remain in your shop? Yes. Sir. You help your father? Yes, sir. Okay, your shop is of? It's a sweet shop. Sweet shop. Wonderful. Jab aapka selection ho jayega, to aap hume sweets khilaoge? Okay. To hume sabse pehle bataiye ki is profession mein क्या प्रोफाइल क्या है इस प्रोफेशन की, क्या करना पड़ता है मेडिकल रैप को? व्हाट इज द जॉब ऑफ मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव? सर, ही इज डॉक्टर. ओके. एंड डिटेल इज कंपनीज प्रोडक्ट. वेरी राइट. ही रिक्वेस्ट द डॉक्टर ऑफ हिज प्रिस्क्रिप्शंस बाय प्रोवाइडिंग कंपनीज प्रोडक्ट. ओके. ड्रग्स. ओके. लेटेस्ट ड्रग्स डिटेल. आई श्योर anything like what do you think job kya kaam karta hai medical rep, kya wo wholesaler se milta hai? Yes sir. Kya wo retailer se milta hai? Kya karta hai wahan jaakar? What he do? He makes survey karta hai. Wonderful. He makes survey wholesaler and shabash retailer. Okay. He makes survey also his company's competitor. Okay. Product in the market. Wonderful. He take orders in his product by market and wholesaler and sends to his company. Okay, wonderful, wonderful. यानी कि वो सर्वे भी कर रहा है, वो ऑर्डर भी ले रहा है, दोनों काम कर रहा है. Wonderful, good, good. Carry on. He should focus more secondary sale and primary sale. Okay, like he should focus. You mean to say more on secondary sale, right? Secondary sale. Rather than primary sale. Sale of wholesaler. Okay. Primary sale, sale of company. Definitely, because if wholesaler sale is going on, definitely the company sale will automatically go. Right. Wonderful. Okay, so Manoj, tell about your strengths. कोई अच्छी बात आपके अंदर? ओके. देखो, आप एक ईमानदार आदमी हो, आपने भी मुझे बताया, तो कोई ऐसा एग्जांपल दे सकते हो आप लाइफ का जिसमें आपने अपनी ईमानदारी दिखाई हो? बताइए. सर, 3 months ago. ओके. 3% आर कमिंग माय शॉप. ओके. सर, प्लीज स्पीक लिटिल लाउडली. थोड़ा जोर से बोलिए. सर, 3 महीने पहले मेरी शॉप पे आए थे. जोर से बोलिए. ब्रेकफास्ट के लिए सर. ओके. तो सर, जब उन्होंने मेरे को पैसे देने के लिए, मतलब जैसे पैसे निकाले, तो सर वो पैसे मेरे को दे दिए. ओके. तो उनकी जेब में से 14,000 रुपये गिर गए. ओहो. तो सर, मेरे को भी ध्यान नहीं था सर. शाम को जब शॉप ऑफ करने का टाइम हुआ सर, तो मैं जब सामान देख रेख करे थे, तो मेरे को वो 14,000 मिल गए सर. बिल्कुल. मैंने सामान भी अपने गले में रख दिए, मेरे पापा को बताया. ओके. पापा बोले चलो जो होगा उसको दे देंगे. अर्ली मॉर्निंग सर, मैं वो धूपबत्ती कर रहा था दुकान में, पानी चल करते हैं सर, दो एक आदमी आया सुबह सुबह, वो सर वहाँ पे अपने जीडी बन रही है सर, बिजली बोर्ड का प्लांट बन रहा है, वो आदमी था सर. वो बोला भाई सभी आजकल यहाँ हमारे ना पैसे गिर गए. तो मैंने पूछा उनसे ये कितने पैसे. ओके. वो बोले सर 14,000 रुपये. तो मैंने पूछा, मतलब एग्जैक्ट वही फिगर थी? बिल्कुल सर. मैंने पूछा उनसे नोट कौन से थे, 2000 वाले थे. ओके. मैंने कहा मेरे पास पड़े हैं. ओके. See, he has given an example of honesty. Wonderful. That's wonderful. Really, I appreciate your concern with this. So, what do you think, Manoj? Like, in this profession, you must have learned so many systems of body. आपने body systems वगैरह पढ़े होंगे. आपने यहाँ तक कि pen बेचना भी सीखा होगा. Right? तो आपको pen बेचना आता है? कैसे बेचा जाता है? तभी तो आप दवाई बेच पाओगे. Right? तो आपके पास pen है, आप बेच के दिखाइए इस pen को. कैसे बेचेंगे आप इस pen को? नहीं बता पाओगे. तो ये तो बड़ा ईजी क्वेश्चन है. देखो,
What do you think, Rajni? हम अगर इंटरव्यू देने जा रहे हैं किसी मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की पोस्ट का, तो क्या हम किसी मैनेजर को ऐसे कह सकते हैं कि सर आप मुझसे ये क्वेश्चन मत पूछिए प्लीज, आप मुझसे कोई और क्वेश्चन पूछ लीजिए, ऐसा हो सकता है? You give some points. Of course, you should tell anything. Like आपको ये पेन कैसा लगता है? आप do you think? अगर आप मुझे बेचने के लिए बोले तो मैं ये कहूंगा इट इज अ वेरी नाइस पेन, राइट? अच्छा इसकी क्वालिटीज बता दूंगा मैं जैसे था. तो देयर इज अ ब्यूटीफुल नेप, ओके, देयर इज अ ब्यूटीफुल कैप व्हिच एनहांसेस आवर पर्सनालिटी, देयर इज अ रबर ग्रिप, सो नो स्वेट अकर्स, राइट? कुछ भी बताओ, कुछ भी बोलो, पर आप किसी भी मैनेजर को ये नहीं कह सकते कि सर ड्यूरिंग एन इंटरव्यूज मैं इस क्वेश्चन का नहीं, मैं किसी और आंसर का जवाब दूंगा. चलिए हम आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि आप इस पर्टिकुलर प्रोफेशन में क्यों आना चाहते हैं? व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट? क्यों आना चाहते हैं आप? Sir, this is a growing profession. Okay. If you work hard, sky is the limit for promotion. Okay. We can join as medical representative and can become senior manager by working hard and sincerely. Okay. Meeting, traveling and new personalities are very much required in this profession. Right. It's all my hobbies. Okay. So what do you think, Rajni? Like so many people are giving interviews of medical representative. Don't you think that some skills they need to be required to develop themselves? What are those skills according to you? Like it should be communication skills? Anything else you feel that this is a requirement of today's scenario? Any more skills a medical representative should have? What are those skills according to you? First of all, communication skills. I agree with you, communication skills. But what else about the communication skills? Because I have seen that Manoj is presently a very charming boy. He's a good personality, I know. He's honest also. He has given example also. But still I believe some things are lacking, the reason that he is not get selected. What is the reason behind that? What are the loopholes? So nervousness. Nervousness. Wonderful. So one thing to my audience, one thing I want to share it, that you should not be nervous at all during the medical representative interviews. Because if you get nervous, agar aap nervous ho jate ho, to manager will take a benefit of it. Aur wo aapse interview mein bahut ekdam se rapid round kar lega. Aur wo ekdam se aapse naye naye questions puchega aur aapko fumble kar dega. Right? What else do you think? Body language plays a vital role? Yes. In body language, what is more important to be taken care? Sir, always maintain eye contact. Eye contact, that's a very right thing. So, another more important thing to give you marks is your eye contact. If you maintain your eye contact, you can develop yourself. Okay? What do you think about this profession? Like, is profession mein aapne kuch systems kiye? Yes. Koi system aata hai aapko body ka particular system? Kaun sa system ke bare mein jante ho? Sir, mouth, pharynx. Nahi, kaun sa system hai ye? Aap to shuru ho gaye. Haan ji sir. Ye system ka naam kya hai? ऐसे बताइए ना सर कि मैं डाइजेस्टिव सिस्टम जानता हूँ. आप डाइजेस्टिव सिस्टम जानते हैं? डाइजेस्टिव सिस्टम यही होता है कि हम खाना खाते हैं, भोजन खाते हैं और वो खाना पाचन में होता है, राइट? तो पाचन तंत्र इज डाइजेस्टिव सिस्टम, राइट? चलिए अब समझाइए मैं, व्हाट इज डाइजेस्टिव सिस्टम? थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए हमें कि डाइजेस्टिव सिस्टम क्या चीज क्या होती है, बताइए. स्मॉल इंटेस्टाइन, ओके, लार्ज इंटेस्टाइन, ओके, स्टमक, ओके. तो आपकी उल्टा कैसे जा रही है? देखिए ये तो ऐसा होना चाहिए कि आप भोजन कर रहे हैं, राइट? तो सबसे पहले माउथ, after that pharynx, after that esophagus, after that stomach, after that small intestine, simple line. I agree with you now. To sabse pehle mouth mein kya hum bhojan khayenge? We eat food, yes sir, right? After that, first of all food, all the food enters the mouth, enters the mouth, wonderful. After that, after where salivary glands makes to saliva. Okay, I want the cameraman to be please little bit more close. And salivary glands make saliva, which makes the food pulpy, थोड़ा गुदगुदा कर देता है, right? Yes, sir. अच्छा उसके बाद क्या process है? From out the food goes to esophagus. Esophagus, yes. Wonderful. From esophagus the food push to stomach. Through sphincters, there are two sphincters which pressurize the food so that it gets in the stomach. Yes. Very good. और वहां पर मेरे ख्याल से स्टमक के अंदर दो प्रोसेस होते हैं. Yes. HCl present होता है. Yes. HCl क्या काम करता है? Kill all the bacterias. It means आपको प्रोसेस तो मालूम है, right? तो इट्स अ गुड थिंग. देखो इन एन इंटरव्यू ऑफ मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव आई बिलीव इफ यू आर हैविंग अ नॉलेज, इफ यू आर हैविंग टैलेंट टू टेल अबाउट द सिस्टम्स, आई बिलीव यू कैन विन द एनी टाइप ऑफ रेस, बिकॉज एज वी हैव सीन दैट ही नोज वेरी वेल. अब देखो आपने देखा इनका नॉलेज लेवल अच्छा है, राइट? सिर्फ डिलीवरी में कमी है, लाइक प्रेजेंट बात को प्रेजेंट करने में कमी है, राइट? यू शुड स्पीक लाइक अ गुड मैनर, बट यू आल्सो स्पीक लाइक अ क्रैम एज इफ लाइक लिटिल बिट ही हैज क्रैम्ड द आंसर्स, वंडरफुल. सो थोड़ा सा उसमें अपनापन डालो, राइट? और उसके साथ साथ मैं ये कहूंगा कि आपके पास नॉलेज है, नॉलेज आपने अच्छा गेन कर लिया है, सिर्फ उसको डिलीवर करने का वे सीख लो. यू कैन विन द रेस, यू कैन विन एनी टाइप ऑफ इंटरव्यू. And Rajni, what do you think? What are the good things present in him, present in Manoj presently? Kya achhi cheez hai? You have, in
आपके पास lots of knowledge regarding MR job and digestive system. Even systems, yes, systems is a very toughest thing. क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनको systems ही नहीं मालूम होता, उन्हें मालूम नहीं था respiratory system को explain कैसे करना है, उन्हें नहीं मालूम था urinary system को explain कैसे करना है, उन्हें nervous system तो बहुत ही tough लगता है. तो मैं आपको बता दूं दोस्त, जो भी मैं आपको systems बता रहा हूँ, maximum और important systems मैं ऑलरेडी आपको अपने वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूं. अगर आप देखना चाहें तो आप हमारी वीडियोस गो थ्रू हो सकते हैं. यस प्लीज. सो व्हाट डू यू थिंक एल्स, व्हाट एल्स आर द गुड थिंग्स यू फाइंड इन हिम? दे हैव गुड नॉलेज, गुड बॉडी पोस्चर. यस, बॉडी पोस्चर इज राइट, गुड, वेरी गुड, स्माइलिंग फेस, वंडरफुल, ही इज अ वेरी टैलेंटेड बॉय. सो ओनली बिकॉज ऑफ इंग्लिश, मैं कभी नहीं चाहूंगा कि कोई मेडिकल रैप, कोई मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव एस्पिरेंट, अगर कोई बच्चा है जो ग्रेजुएट है और वो इंग्लिश की वजह से इस प्रोफेशन को ना ज्वाइन कर पाए, ऐसा मैं कभी नहीं चाहूंगा. तो प्लीज बच्चों, सबसे पहले एक काम कर लो, यू शुड डेवलप योर कम्युनिकेशन स्किल्स एज मच एंड दैट इज इन इंग्लिश ओनली. आप इस लैंग्वेज पे कमांड बना लो, क्योंकि आने वाला टाइम इसी का ही है. आप आए नहीं तो कल आपको इस बात को फेस करना पड़ेगा कि सर इंग्लिश प्लेज अ वाइटल रोल इन योर इंटरव्यूज. इवन जब आप इंपॉर्टेंट डॉक्टर से मिलने जाओगे, आप मान लीजिए मेडिकल रैप बन जाते हैं, तो आप डेफिनेटली अच्छे अच्छे डॉक्टर से मिलोगे, और जब आप डॉक्टर से मिलोगे तो वो आपसे इंग्लिश में बात करेंगे, क्योंकि स्टैंडर्डाइज्ड डॉक्टर ऑलवेज स्ट्रांग इन इंग्लिश, राइट? तो मैं चाहूंगा कि आप अपनी इंग्लिश को इतना फ्लरिश कर लो, इतना डेवलप कर लो कि कल अगर आपको इंटरव्यू दे रहे हो तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो. और इस तरीके के इंटरव्यूज के अलावा भी अगर आप 10 मैनेजर के सामने बैठे हो तो आप अपना टैलेंट दिखा सको, राइट? सो व्हाट एल्स डू यू नो? आपने कभी दर्द की दवाई के बारे में सुना है? दर्द की दवाई, आपने कोई कभी दर्द की दवाई खाई है? कौन सी दवाई खाई आपने? आपने खाया, दर्द हुआ आपका, आपको लगा कि हाँ मेरे को खाना चाहिए, राइट? तो इन ये जितने ही मेडिसिन है, इन मेडिसिन को हम मेडिकल लैंग्वेज में क्या कहते हैं? एंटीबायोटिक्स. आर डिफरेंट. Antibiotics are those which kills the bacteria. दर्द की दवाई is quite different, which is called antipyretic or analgesics. Paracetamol भी दर्द की गोली है, बुखार की गोली है, दोनों कार्य करती है. बट अगर आप सिर्फ analgesic की बात करें तो वो दर्द की दवाई है. That is जो आप नाम लेते हो, मेरे ख्याल से आपके घर में मिल जाएगी कॉम्बीफ्लेम, डाइक्लोफेनेक आपको मिल जाएगी आपके घर. तो मेरा मानना है कि इवन डाइक्लोफेनेक, कॉम्बीफ्लेम, एस्पिरिन और निमेसलिड जो आपने नाम लिया, ये NSAIDs है. NSAID वर्ड आपने अपनी लाइफ के अंदर कभी सुना है? तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स. वेरी गुड, नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग. यू मीन टू से इसमें स्टेरॉयड नहीं होता? एग्री? सी दैट्स व्हाई. वंडरफुल. इसकी क्लासिफिकेशन होती है, कुछ डिजाइन क्लासिफिकेशन है. क्या आप इसको क्लासिफाई कर सकते हो इन ड्रग्स को, सिलेक्टिविटी के बेस पे, नॉन सिलेक्टिविटी के बेस पे, बता सकते हो? सर, नॉन सिलेक्टिविटी कॉक्स inhibitors, okay, aspirin and diclofenac. Very good. Or selective? Selective, sir, nimesulide and atro etirococcid, salicoxib, ye iske classification ho gaye, selective or non selective. Aur dusra iska jo classification hai wo kiske base pe hai? Wo sir pharmacological action pe. Haan ji sir. Uske andar kya classification hai iski? Mainly sir antibiotic, antibiotic, paracetamol, or mainly sir एनालजेसिक. एनालजेसिक के अंदर कोई एग्जांपल? एस्पिरिन, कॉम्बीफ्लेम वगैरह जितने भी हैं, ये सब राइट, दर्द की जितनी भी गोलियां ये सब इसी में आएगी, राइट? कारण क्या होता है? लाइक हम एनएसएडी खाते हैं, इसमें हम सिलेक्टिविटी क्यों ढूंढ रहे हैं? क्या रीजन क्या है इसका? इसका रीजन ये है क्योंकि हम जब दवाई खाते हैं दर्द की, तो वो इफेक्ट करती है हमारी किडनी को और हमारे अल्सर्स क्रिएट करती है स्टमक में. वो ना क्रिएट करे अल्सर्स, ना किडनी को ज्यादा इफेक्ट करे, इसलिए हम सिलेक्टिविटी ढूंढते हैं. हम वो ढूंढते हैं जिसमें वो साइड इफेक्ट उसके कम हो, जीआई ट्रैक्ट को कम इफेक्ट करे. यानी कि कॉक्स 2 याद है आपको? Yes. साइक्लोऑक्सिनेस 2. देखिए दो तरीके के, जब हमारी जब चोट लग जाती है दोस्तों, तो एराकोडोनिक एसिड हमारी बॉडी से निकलता है. Yes. राइट? उससे दो एंजाइम्स बनते हैं, कॉक्स 1, कॉक्स 2. वहां से ही प्रोस्टाग्लैंडिन 1 और प्रोस्टाग्लैंडिन 2 बनता है. जो साइक्लोऑक्सिनेस 1 है वो हमारा फ्रेंड है, राइट? जो साइक्लोनिस 2 है वो हमारा एनिमी है. फ्रेंड कैसे है कॉक्स 1? क्योंकि वो जीआई ट्रैक्ट को प्रोटेक्ट करता है. और कॉक्स 2 एनिमी कैसे है? क्योंकि वो हमारे लिए हार्मफुल है. अब देखिए कई ड्रग्स होगी, दोनों को डिस्ट्रॉय करेगी, कॉक्स 1 को भी, कॉक्स 2 को भी. हमें कौन सी ड्रग्स चाहिए? हमें वो ड्रग्स चाहिए जो सिर्फ दुश्मन को मारे, दोस्त को छोड़ दे, राइट? Yes. तो हम ये पसंद करेंगे कि कॉक्स 2 को इफेक्ट करने वाली, कॉक्स 1 को लीव कर दे, क्योंकि हमारी जीआई ट्रैक्ट को लीव करना जरूरी है, उसे रिलैक्स देना जरूरी है.
तो उसके अंदर जो ड्रग्स है वो नेमेथिलॉइड है, आपने बताया, सेलिकॉक्सी बताया और आपने एटीरोकॉक्सी बताया। वंडरफुल, गुड। सो आपको देखा, आपने नोटिस किया कि हमने आपसे एनएसएडी ही पूछा था, बट यू गेट फंबल, आप थोड़ा डर गए। तो दिस इज द थिंग हैपनिंग फ्रेंड्स, कि मैनेजर कभी भी आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछेगा। वो डायरेक्ट ये नहीं कहेगा कि मेडिकल रैप का जॉब क्या है, आपसे इतना इजी नहीं पूछना। हम आपको घुमाकर बात ये पूछेगा, व्हाट इज द प्रोफाइल ऑफ दिस, वो तो आपको लगेगा पता नहीं क्या वर्ड पूछ लिया हमसे, राइट? तो आप घबराना मत, क्वेश्चंस यही होते हैं, आप इस प्रोफेशन में क्यों आना चाहते हैं। मेरे ख्याल से बहुत अच्छा आंसर मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूँ, आप हमारे पिछले वीडियोज में देखिए तो आपको मालूम चल जाएगा कि आप इस प्रोफेशन में क्यों एंटर होना चाहते हो, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट। अंडरस्टूड? सो आई बिलीव दैट presently Manoj has participated in a well manner in this interview. Reni, any question you want to ask from Manoj in your personal life? Yes, sir. Why we take you? Why should we select you? Sir, I would like to thank you for giving me this opportunity. Okay. I am determined and dedicated person, especially towards my work. Right. I assure you that if you give me one chance to show my strength. मनोज के साथ हो रहा है, हर बच्चा जो भी इस तरह अगर मेडिकल रैप का फर्स्ट टाइम इंटरव्यू देता है तो उसके साथ यही होता है दोस्तों। इवन अगर मैंने अपनी लाइफ में कभी कोई इंटरव्यू दिया होगा, फर्स्ट टाइम दिया होगा, तो मुझे लगता है वो डर मेरे अंदर भी रहा होगा। तो आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, बस आई करना आपको एक काम है, आप एक काम कीजिए हमारा, आप सिर्फ एक वर्क कीजिए, वो वर्क ये है कि आप मॉक की इंटरव्यू की प्रैक्टिस कीजिए। अपने कोई अच्छे अच्छे दोस्तों को बिठाओ पास में, अपने सीनियर टीचर्स को बुलाओ पास में, और मैं ये चाहूंगा कि आप हमें, हमारे जितने भी प्रीवियस वीडियोज हैं जो इस प्रोफेशन के ऊपर है या फिर इंटरव्यूज पे है, इवन हम बॉडी लैंग्वेज वगैरह भी बहुत बार सिखा चुके हैं इंटरव्यूज की, तो आप उनको भी गो थ्रू कर सकते हैं। लास्ट में मैं आपको इसके पर्टिकुलर लिंक्स दे दूंगा, तो आप उनको देख सकते हैं। तो मेरा मानना है कि अगर आप प्रैक्टिस में रखोगे तो आप कोई भी तरीके का इंटरव्यू क्रैप कर सकते हो और मैनेजर तक पहुंचने का सपना बना सकते हो। मनोज, मेरा एक क्वेश्चन आपसे कि आप MR ही बनना चाहते हो या मैनेजर भी बनना चाहोगे आगे जाकर? सर, मैनेजर भी बनना चाहता हूं। ओके, तो वो मैनेजर की पोस्ट पाने के लिए क्या क्या स्किल्स होनी चाहिए एक इंसान में, मुझे बता सकते हो आप? क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए एक मैनेजर के लिए? सर, वो ऑनेस्ट होना चाहिए। ओके, वो हार्ड वर्किंग करने वाला होना, हार्ड वर्किंग होना चाहिए, और मैं कहूंगा स्मार्ट वर्कर भी होना चाहिए, राइट? और सर, अपने काम को टाइम देने वाला आदमी होना चाहिए। वंडरफुल सर, अपनी कंपनी को अपना खुद का काम समझे सर। ओके ओके, मतलब वो ऐसा ना समझे मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा हूँ, वो ऐसा समझे कि मैं अपनी ही कंपनी में, मेरी कंपनी में काम कर रहा हूँ। वेरी गुड, वो ऐसा फील करे। वंडरफुल। So Reni, what do you think? At last, I want to conclude with you that what do you think? Like presently, Manoj has given an interview. कितने marks देना चाहोगे और क्या-क्या आप audience को कहना चाहोगे इस interview के base पे? I think I'll giving him 6 marks. Out of 10? Out of 10. Okay, you mean to mean say he is first division holder? Yes. But not excellent marks you are giving. You are giving an average marks, right? Yes, sir. Reason behind that? Because he have lots. He has lots of knowledge regarding MR job, body system. And he has a good body posture. Okay. And for the reducing marks, their eye contact. Okay. And some questions they ask like cramming manner. Okay. So this is the thing. This is the thing. Definitely. Manoj, आज तुमने 6 लिए, मैं चाहूंगा कल तुम 8 लो, परसों तुम 9 लो और बहुत जल्दी 10 लो, राइट? क्योंकि अपना मोटो एक ही होना चाहिए कि आपका सिलेक्शन है हमारा मोटो, राइट? यू आर विद अस, वी वांट यू टू गेट जॉब एज अर्ली एज पॉसिबल। सेम केस इज माई फ्रेंड्स, दोज हु आर परचेजिंग आर बुक्स, दोज हु आर गोइंग विद आर बुक्स। फ्रेंड्स, हमारे जो बुक्स की जो सेट है वो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, इंग्लिश की बुक्स है, यूनिवर्सल इंट्रो एंड गुड डिस्कशन, उन बच्चों के लिए जिन्हें इंग्लिश में थोड़ा वीक लगता है, जिन्हें लगता है सर हमें इंग्लिश में थोड़ा सा घबराहट होती है, तो वो ये बुक्स कैरी कर सकते हैं जो मैं आपको ऑडियंस को दिखा दूंगा। देखिए, एक तो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की बुक आप बहुत लोग खरीद चुके हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जिस जिसने ये बुक ली है उसको मैं पर्सनल थैंक्स भी देना चाहूंगा कि उन्होंने हमें कॉपरेट किया, एटलीस्ट उन्होंने हम पे फेथ किया, और मैं उन बच्चों के लिए बहुत थैंकफुल भी हूँ, दोस्त हुए ऑर्डर दिस बुक और हमने उन तक पहुँचाई भी है। हम पूरी कोशिश करते हैं कि उन बच्चों को, हो सकता है वन डे डिले हो मगर उनको पहुँचाते टाइम पर ही है, कोशिश यही रहती है। हमारी जो दूसरी बुक है यूनिवर्सल इंटरव्यू ग्रुप डिस्कशन, ये हर तरीके की जॉब के लिए, मगर मैं कहूँगा मेडिकल रैप उन मेडिकल रैप्स के लिए ज़्यादा सही है जो इंग्लिश से डरते हैं, क्योंकि ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, और कई बार तो ऐसे प्रोफेशंस आए थे जिसमें आपको ग्रुप डिस्कशंस देना पड़ता है, अच्छे अच्छे इवन फार्मा के अंदर अच्छी कंपनीज आज ग्रुप डिस्कशंस लेकर फिर इंटरव्यू ले रही है, तो उसकी तैयारी के लिए अगर आप चाहते हैं सर हम थोड़ी इंग्लिश भी हमारी डेवलप करें, अपनी इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स और अच्छी करें, तो हमारी 70 बेस स्पोकन इंग्लिश है। मैं उन बच्चों के लिए भी थैंक्स देना चाहूंगा जो बच्चे हमारा पूरा सेट ले रहे हैं, वी आर थैंकफुल टू देम ऑल्सो।
सो बच्चों आपको कुछ भी नहीं करना, हमने अपना नंबर ऑलरेडी इसके अंदर यूट्यूब में आपको दे रखा है, आपको उसमें सिर्फ हमें अपना एड्रेस भेजना है, बाकी हम कन्वर्सेशन आपकी उस दौरान ही कर लेते हैं आपसे. एंड रेनी, व्हाट डू यू थिंक नाउ इट्स टाइम दैट यू वी शुड गिव हिम ब्लेसिंग्स एंड वी शुड गिव हिम बेस्ट ऑफ लक. सो आई वॉन्ट दैट यू शुड गिव हिम बेस्ट ऑफ लक विद शेकिंग हैंड्स. एंड मनोज, गेट रेडी विद शेकिंग हैंड्स. सो डेफिनेटली मनोज, आई होप यू विल गेट सेलेक्टेड सून. ओके, ब्लेसिंग्स फॉर यू. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच.